Okay guys, we were discussing about the question number 11 of exercise 5E, and in question number 11 we have some data. Check it out. A hamper company packs 4 different gift hampers. A hamper company or any gift company basically offering their clients of gift hampers of different kinds. They have 4 kinds of hampers. One of them is happiness, prosperity, bumper harvest and good fortune. So they are basically offering 4 kind of hampers, and these hampers contains abalone, groundnuts, chocolates, candy and biscuits. In happiness hamper they have 2 abalone cans, 6 groundnuts packets, 5 chocolate boxes, 4 candy boxes and 5 biscuit packets. Similarly, they must have something in prosperity, in bumper harvest and in good fortune. In next data, we have the price value of each element. Like we have a can of abalone for $1.30, we have a packet of groundnuts for $1.80, we have a box of chocolate for $4.80, we have a box of candy for $3.50 and a packet of biscuits that is equals to $2.40. It means we can make 2 matrices with the help of this data. In part 1, write down the matrices, write down 2 matrices only such that the product of the element under matrix multiplication will give the cost price of each type of hamper. In part 1, we need to make 2 matrices, and with the help of the multiplication of these 2 matrices, we should give us the cost price of each type of hamper. So if we discuss about the first data, and this is our first data. If I ask you to arrange this data in matrix form, how many rows and how many columns are there? What would be the order of the matrix? 4 into 5. 5 rows. 4 into 5. Very good. So I can write it like this. चलो जलाल स्टार्ट पुटिंग द वैल्यूज. चलो वैल्यूज पुट कर रहा हूं जल्दी से. 2, 3, 4, 6. नेक्स्ट 6, 8, 9, 5. मैं 3 है सबसे नीचे वाले में, फर्स्ट वाले में. सॉरी यस. फाइव 2, 3, 6. 4, 3, 6, 3. 5, 4, 3. 2 है. 5, 2, 3, and 4. 4. Okay. And the next data we have is the price of each can. And we have $30, $1.80, $4.80, $3.50 and $2.40. So if this is my matrix 1 of order 4 by 5 and I need to arrange this matrix to multiply these 2 matrices, what do you think? What should be the order of this matrix in order to multiply the above matrix? Kya order hona chahiye is matrix ka if you need to multiply this matrix? Number of column barabar hone chahiye, uske number of rows. चलो हम इसको इस तरीके से लिख कर देखते हैं. सबसे पहले वालेकुम अस्सलाम फाद, कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह सर. 4.80, 3.50, 2.40. Is it feasible or is it correct to multiply these 2 values now if I arrange this data in this kind of matrix? Can these 2 values multiply or not? Yes sir. Yes sir. Yes sir, ho sakti hain.
they can, because the number of column of first matrix is equal to the number of rows of second matrix. So which value should be multiplied by which value? So we should start now. 2 multiply by, wait mera bachcha, 1 minute. कौन सीटियां बजा रहा है भाई? चलो जल्दी से. हाँ भाई अब्दुल रहमान जल्दी. 2 मल्टीप्लाई बाय 30. इसको मैं थोड़ा सा और सिंपलीफाई कर दूं. ये बच जाएगा. सब पूरा कर, एक मिनट. चलो 2 मल्टीप्लाई बाय 30. 2 मल्टीप्लाई बाय 30 आ गया जल्दी. 6 मल्टीप्लाई बाय 1.0 1.80. 5 मल्टीप्लाई बाय सर ये रेड रेड बॉक्स आ रहे हैं ये हटा दो. हटा दे नजर नहीं आ रहा. 5 मल्टीप्लाई बाय 4.80. 5 मल्टीप्लाई बाय 4.80. एक मिनट बेटा, एक प्रॉब्लम कर रहा है. चलो 5 मल्टीप्लाई बाय 4.80. 4.80. 4 मल्टीप्लाई बाय 3.50. एंड 5 मल्टीप्लाई बाय 2.40. आसिफ अदनान नेक्स्ट रो को मल्टीप्लाई कर, बहुत जल्दी से बेटा. जी सर. नेक्स्ट रो कौन किससे मल्टीप्लाई होगा जरा जल्दी से मुझे बताओ. मैं इसको कॉपी पेस्ट कर दूं ताकि तुम लोगों के लिए भी आसानी हो जाए. और से देखो तो कुछ नहीं करना, सिर्फ यहाँ चेंजेस करने हैं. ये 2 बराबर हो जाएगा 3 के. 8 2 3 2. नेक्स्ट यहाँ आ जाएगा 3 6 3 9 4. चलो अब मैं नाम ले रहा हूँ जिन बच्चों के, वो इसको सॉल्व करके मुझे जल्दी से इसका आंसर बताएंगे. आसिफ अदनान पहली रो को सॉल्व करके आंसर बताओ. 7 दूसरी रो को सॉल्व करके आंसर बताओ. अब्दुल रहमान नासिर तीसरी रो को सॉल्व करके आंसर बताओ. और फहद जावेद, नहीं फहद जावेद की तबीयत जरा खराब है, तो जलाल चौथी रो को सॉल्व करके आंसर बताओ जल्दी से. मुनीब तुम चौथी रो करके दिखाओगे मुझे, जल्दी से करो बेटा. रहमान थर्ड रो का आ रहा है 178.8. कौन सी रो का? थर्ड. 178.8 वेरी गुड, सही है ये बिल्कुल. नेक्स्ट आसिफ अदनान जलाल और मुनीब, अभी तक आवाज नहीं आई बेटा. सर सेकंड का आ रहा है 129.3. 129.3 ठीक है, मैंने चेक नहीं किया, मैं तुम्हारी बात को उस वक्त सेकंड कर रहा हूं. सर फोर्थ रो का आ रहा है 147.9. मुनीब पहली रो रह गई है बेटा.
आपने फोर्थ का बोला था ना, वो मैंने कर ली बेटा। सर एक सेकंड, वो अब आप पहली भी कर लो सर। होशियारी सर, अभी कर सर, वो कैलकुलेटर नहीं है ना सही बेटा। मोबाइल में कैलकुलेटर होता है, लैपटॉप में भी कैलकुलेटर होता है सर। मोबाइल में असल में वो मैंने, मैं कॉपी में कर लेता हूँ। चलो यार आसिफ अदनान, तुम बता दो मुझे पहले की वैल्यू जल्दी से बेटा, क्योंकि मुझे सवाल सॉल्व करवाना है और ये काफी लंबा सवाल है। 120.8 ठीक है बेटा। सो इसका मतलब क्या हुआ? द प्राइस ऑफ हैप्पीनेस हैम्पर इज 120.8, द प्राइस ऑफ प्रॉस्पेरिटी हैम्पर इज 129.3, द प्राइस ऑफ गुड फॉर्च्यून हैम्पर इज 178.8 एंड द प्राइस ऑफ फोर्थ हैम्पर व्हिच आई डोंट नो द नेम एग्जैक्टली cost exactly 147.9. So now you have the cost of each hamper. यहाँ तक कहानी समझ में आ गई रायान? जी सर। आगे बढ़ क्वेश्चन नंबर टू, पार्ट टू। अब पार्ट टू देखते हैं। The company receives an order for 85 happiness hamper, 90 prosperity hampers, 80 bumper harvest hampers and 120 good fortune hampers from two mattresses, so that the element of the product of these mattresses will give the total cost price of the hampers order. Matlab aap logon ko ab ye diya gaya hai ki that particular gift shop received an order of various quantity of different hampers. Now you have the price value of each hamper, now you have the quantity of each hamper, like 85 happiness hamper, 90 prosperity hamper. Now you need to make two mattresses and then multiply them. So, or one more thing, you need to tell me the total value. आपने total value बतानी है. तो total value का मतलब क्या हुआ कि आपके पास एक ही row और एक ही column होना चाहिए final answer के तौर पर. आपके पास ज़्यादा rows या ज़्यादा column नहीं होने चाहिए. Total value आनी चाहिए. So पहली value हमारे पास क्या मौजूद है? पहली value ये रही हमारे पास. That is 90 prosperity, 80 bumper and 120 good fortune hampers. ठीक है? Now I have made two mattresses. Asif Adnan, can we multiply these two mattresses? जल्दी से बताओ. In this situation. Asif Adnan, आवाज आ रही है? अब्दुल हादी आवाज आ रही है तुम्हें मेरी? हाँ फहद सर, नहीं कर सकते। आ रही है सर। ठीक है फहद, बोलो बेटा। फहद जावेद, आपने रेज हैंड का ऑप्शन यूज किया हुआ है तो बताइए अब क्या करेंगे। इसका मतलब मुझे कुछ ना कुछ इसके ऑर्डर में चेंजेस करने पड़ेंगे। तो मेरे पास इस वाले मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है सगिल साहब, जल्दी से बताओ। सर जो हाईलाइट हुआ हुआ है, यस 4 into 1, क्योंकि इसमें चार रोज और एक कॉलम है। अगर मैं ये दूसरे वाले मैट्रिक्स को इस हिसाब से कर दूं कि इसमें चार रोज हो जाए या एक रो हो जाए और चार कॉलम हो जाए लाइक दिस, देखो अब मैं इसको इस तरीके से बना रहा हूं। क्या अब ये दोनों मल्टीप्लाई हो सकते हैं? बताओ भाई, क्या अब ये दोनों मल्टीप्लाई हो सकते हैं? हो सकते हैं जी सर, हो जाएंगे। सो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, डेटा मौजूद है सर। ये पहले नहीं आएगा, पहले लिख लो 85 90 80। देखो अभी ये बताओ, तुम्हारे पास पहले वाले मैट्रिक्स में कितनी रोज मौजूद है, कितने कॉलम मौजूद है? एक एक। और तुम्हारे पास दूसरे वाले मैट्रिक्स में कितनी रोज मौजूद है? वन। अब हो सकता है ये? यस सर।
ठीक है, तो इम्पोर्टेंट क्या है सर, इसकी कंडीशन क्या है सर? कंडीशन ये थी कि पहले मैट्रिक्स का कॉलम दूसरे मैट्रिक्स की रोज के बराबर होना चाहिए। ठीक है, अब जरा मेरी बात को गौर से सुनना, फिर से गौर से सुनना। मैट्रिक्स बनाना प्रॉब्लम नहीं है, डेटा उठाना प्रॉब्लम नहीं है, ऑर्डर को मैच करना इम्पोर्टेंट। और मजे की बात बता दूं बेटा, तुम्हारे पेपर में इतने टफ क्वेश्चंस नहीं आते। ठीक है, कल मैं जब तुम लोगों को वर्कशीट्स देना शुरू करूंगा तो तुम्हें आइडिया होगा कि पास पेपर में इतने मुश्किल क्वेश्चंस नहीं आते। लेकिन तुम्हें आइडिया होना चाहिए कि ऑर्डर को अरेंज किस तरीके से करना है अपने रिक्वायर्ड आंसर को लाने के। तो अब ये दोनों मल्टीप्लाई हो सकते हैं? जल्दी से मुझे इसका आंसर बताओ। यस सर, जल्दी जल्दी जल्दी। हाँ बेटा बोलो। प्रॉब्लम आते हैं पेपर में यार, इतने मुश्किल नहीं आते। बेसिकली ये मुश्किल नहीं है लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि इसमें तुम्हें ऑर्डर सेट करना है। पेपर में जो क्वेश्चन आते हैं उनके ऑर्डर पहले से सेट हुए हुए होते हैं। अब जैसे कल दोपहर 2 बजे तुम लोगों का मैट्रिसेस का टेस्ट है, तो मैट्रिसेस के टेस्ट के बाद में तुम लोगों को थोड़े से वर्ड प्रॉब्लम दूंगा एज एन होम असाइनमेंट, तो तुम लोग देख लेना कि पास्ट पेपर में क्वेश्चन किस तरीके के आते हैं। चलो जल्दी से स्टार्ट करो बेटा। 120.8 मल्टीप्लाई बाय 85 प्लस 129.3 मल्टीप्लाई बाय 90 प्लस 178.8 मल्टीप्लाई बाय 80 प्लस 147.9 मल्टीप्लाई बाय 120। चलो सॉल्व करो इसे। मुनीब अब तुम मुझे सारे आंसर, बल्कि एक ही आंसर आएगा, आप जल्दी से आंसर बता दो। 50,388.9 50,388.9 अच्छा मैं चेक कर रहा हूँ, अब देखते हैं कि क्या आंसर सही है या गलत है। 120.8 मल्टीप्लाई बाय 85 प्लस 129.3 मल्टीप्लाई बाय 90 प्लस 178.8 मल्टीप्लाई बाय 80 प्लस 147। ये आंसर के बीच में जीरो नहीं आएगा, 5 के बाद जीरो नहीं। 53957 आंसर आ रहा है मेरे पास। ठीक है, अब बाकी सब भी चेक कर लें, क्या यही आंसर आ रहा है? 53957 यही आंसर आ रहा है। यस सर, यस सर, ये आ रहा है। अब लास्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। लास्ट पार्ट में तुमसे वो क्या कह रहा है? द कंपनी इंटेंड्स टू मेक अ प्रॉफिट ऑफ 30%। अच्छा, व्हाट डू यू मीन बाय 30%? 30% मींस इफ अ थिंग इज सोल्ड एट $1 राइट नाउ, आफ्टर 30% प्रॉफिट इट विल बी सोल्ड एट $1.30। इसका मतलब, अच्छा आगे, ऑन ईच हैप्पीनेस हैम्पर 25%, ऑन ईच प्रॉस्पैरिटी हैम्पर, प्रॉस्पैरिटी हैम्पर में 25% का इंक्रीमेंट आ रहा है, 25% का प्रॉफिट ऐड करना चाह रहे हैं। बम्पर हार्वेस्ट में 20% का प्रॉफिट जो है वो ऐड करना चाह रहे हैं, और गुड फॉर्चून हैम्पर में 15% का जो है वो प्रॉफिट ऐड करना चाह रहे हैं। सवाल यहाँ तक बहुत आसान है। असल काम शुरू होता है जब इन्होंने ये लाइन कह दी, फॉर्म टू मैट्रिसेस। ये फॉर्म टू मैट्रिसेस जो है ये आपकी जान का आजाद, क्योंकि अब आपने मैट्रिसेस खुद बनाने भी हैं और उनके ऑर्डर को भी खुद ही सेट करना है। अब तुम्हारे पास हर मैट्रिक्स की वैल्यू तो आ चुकी है, ठीक है, तुम्हारे पास हर मैट्रिक्स के हर हैम्पर की इंडिविजुअल प्राइसेस आ चुकी हैं, दैट इज 120.8, 129.3, 178.8 और 147.9। ये तुम्हारे पास एक मैट्रिक्स की वैल्यू आ चुकी है जो कि हम लोगों ने पार्ट वन में ही निकाल ली थी। यहां तक तो कोई मसला नहीं होना चाहिए, सही है? यहां पर एक प्रॉब्लम ये है, और वो प्रॉब्लम क्या है समझ लो। द एलिमेंट ऑफ देयर प्रोडक्ट विल गिव द सेलिंग प्राइस ऑफ ईच। ईच का मतलब आपने हर वैल्यू की सेलिंग प्राइस अलग अलग निकाली। अगर ऐसे होता तो मेरे लिए बहुत आसान था कि मैं 120.8 को 1.30 से मल्टीप्लाई करवा दूंगा, 30% का प्रॉफिट ऐड हो गया। 129.3 को 1.25 के अंदर ऐड करवा दूंगा, 25% का प्रॉफिट मेरे पास आ गया। इन्होंने ईच का वर्ड यूज कर दिया है। ईच का मतलब क्या हुआ पहले तो ये बताओ, यहां तक कहानी समझ में आ गई?
25% को कैसे लिखोगे, 30% को कैसे लिखोगे? अगर आप सर एक दफा फिर बताएंगे, फिर बता देता हूँ, थर्ड पार्ट फिर बता देता हूँ। अगर मैं तुमसे कह रहा हूँ वी नीड टू एड इंक्रीमेंट ऑफ 30%, तो इस 30% का मतलब क्या हुआ? ओरिजिनल प्राइस प्लस 30%, ऐसा ही है। 30% का मतलब यही होता है ओरिजिनल प्राइस में 30% और ऐड कर दिया जाए। इसको मैं अगर ओरिजिनल प्राइस को मैं एक मिनट के लिए वन कंसिडर कर लेता हूँ, लेट से तुम्हारे पास 120.8 वैल्यू है किसकी, हैप्पीनेस हैम्पर की, तो एक हैप्पीनेस हैम्पर की वैल्यू कितनी होगी, एक हैप्पीनेस हैम्पर की कॉस्ट कितनी होगी बताओ साथ में इरफान। तुम्हारे पास चारों हैम्पर्स की इंडिविजुअल वैल्यूज गिवन हैप्पीनेस हैम्पर की है 120.8, इसी तरीके से तुम्हारे पास प्रॉस्पेरिटी हैम्पर की है 129.3, बंपर हार्वेस्ट की है 178.8 और गुड फॉर्च्यून की है तुम्हारे पास 147.9। मैं तुमसे कह रहा हूँ कि इस 120.8 में 30% ऐड करवाना है, कैसे करवाओगे? इस 120.8 में 30% ऐड करवाना है, कैसे करवाओगे? नहीं आया समझ? चलो अब्दुल हादी, ये समझ में आ गया कि यहां करना क्या है? हर इंडिविजुअल हैम्पर की वैल्यू के अंदर आपने कुछ पर्सन का प्रॉफिट ऐड कर, तो इसको इनिशियली तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूं। पहले ये देख लो कि अगर ये नॉर्मल क्वेश्चन होता और यहां पर ईच का वर्ड नहीं होता तो क्या होता? 25% का मतलब हुआ, 30% का मतलब हुआ 1.30, 25% का मतलब हुआ 1.25, 20% का मतलब हुआ 1.20 और 15% का मतलब हुआ 1.15। ये बात समझ में आई? पहले तो ये बता दो, ऑर्डर मॉडल बाद में बना लेंगे, पहले ये बता दो, ये बात समझ में आई? अगर मैं किसी चीज में 30% का इंक्रीमेंट करवा रहा हूँ तो मैं उसको 1.30 मतलब ओरिजिनल प्राइस के अंदर 30 ऐड करवा दूंगा, 0.30 ऐड करवा दूंगा। 1.25% का मतलब, 25% का मतलब क्या हुआ? ओरिजिनल प्राइस में 25%, तो 25% हुआ 0.25 के बराबर, 25/100 0.25 के बराबर होता है, 1.25% 1.25 वैल्यू आ जाएगी। 20% का मतलब क्या हुआ? 0.20, ओरिजिनल वैल्यू में 0.20 वैल्यू आपने ऐड करवा देनी है। सिमिलरली 15% का मतलब क्या हुआ? 0.15, तो आपने उसके अंदर 1.15 की वैल्यू से मल्टीप्लाई करवा देना है। बताने का मकसद क्या है कि पहले ये चीज समझ में आ गई कि 30% का मतलब 120.8 को तुमने 30% से मल्टीप्लाई नहीं करवाना, ओरिजिनल प्लस 30% से मल्टीप्लाई करवाना है, मतलब 1.30 से मल्टीप्लाई करवाना है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है तो बताओ फिर आगे बढ़ो। सर नहीं समझ आया सर। ठीक है, फिर से रिपीट करते हैं सवाल को। देखो तुमसे वो क्या कह रहे हैं, 30% का प्रॉफिट चाहिए। मैं ये बता दूं अभी जो मैट्रिक्स मैंने बनाया ये मैट्रिक्स सही नहीं है। हाँ, अगर यहाँ ईच का वर्ड नहीं होता तो ये बिल्कुल सही है, लेकिन ईच का वर्ड यूज हो गया तो इसमें चेंजेस होंगे, चेंजेस हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले 30% का मतलब समझना जरूरी है। मैं तुमसे कह रहा हूँ जनाब, लेट से एक टॉफी 5 रुपए की थी, अब उसमें 20% का इंक्रीमेंट हो गया तो कितने की हो गई आपको, जरा मुझे ये बताओ। रयान, 5.2। एक गाड़ी थी 2 लाख रुपए की, हुकूमत ने उस पर 100% की कस्टम ड्यूटी लगा दी, कितनी वैल्यू हो गई उसकी? सर कितने की? एक गाड़ी थी 2 लाख, हुकूमत ने उसमें कस्टम ड्यूटी लगा दी, तो कस्टम ड्यूटी का मतलब 100% आपने और ऐड करना है, तो 2 लाख का 100% क्या हो जाएगा? 4 लाख। ये वैल्यू होगी तुम्हारे पास 4 लाख, 100% तुमने उसके अंदर ऐड कर दिया और नई वैल्यू तुम्हारे पास आ गई। अब इसी को जरा गौर से समझो, अगर मैं तुमसे बोलूं कि एक गाड़ी की करंट कॉस्ट 2 लाख है और गवर्नमेंट ने उसके ऊपर 50% का कस्टम ड्यूटी लगा दिया, अब क्या होगा? 3 लाख टोटल वैल्यू। 3 लाख मतलब 22 लाख का 50% 1 लाख के बराबर होता है, आपने 2 लाख के अंदर 1 लाख ऐड कर लिया। यहां तक बात समझ में आ गई? इज देयर एनी कंफ्यूजन? Now, if I ask you to find the 30% of 120.8, if I now I ask you to find the 30% of 120.8,
आपने 120.8 का 30% प्रॉफिट लगाना है. सो हाउ कैन वी डू इट? इसका मतलब हमें 120.8 को मल्टीप्लाई करवाना चाहिए बाय 1.30, या इसको और लफ्जों में इस तरीके से भी कह सकते हो कि यू नीड टू मल्टीप्लाई 120.8 बाय 0.30 एंड देन यू नीड टू ऐड दिस वैल्यू. व्हाट वुड बी द आंसर ऑफ दिस वैल्यू? यू नीड टू ऐड दैट पर्टिकुलर वैल्यू टू द इनिशियल वैल्यू. मतलब आपने 120.8 के अंदर इस 36.24 को ऐड करना है. बताने का मकसद क्या है? आप इसको स्टेप बाय स्टेप भी कर सकते हो एंड यू कैन मल्टीप्लाई 1.30 बाय 120.8 टू गेट द एग्जैक्ट वैल्यू. बात क्या है, सिर्फ तुम्हें समझ में आना चाहिए. स्टेप बाय स्टेप भी कर सकते हो, डायरेक्टली भी कर सकते हो. सो 30% इज बेसिकली इफ यू नीड टू मल्टीप्लाई 120.8 एंड यू नीड टू फाइंड द प्रॉफिट ऑफ 30%, ऑल यू नीड टू मल्टीप्लाई 120.8 बाय 1.30. क्यों? क्योंकि इसमें ओरिजिनल कॉस्ट भी ऐड होती है. ठीक है सर, इसमें अगर ऐसे परसेंट निकालनी हो तो सर आसान है सर, ये 147.9 है. जैसे इसके अगर 50% निकालिए मल्टीप्लाई बाय 50/100 कर दें, परसेंट आ जाएगी. बिल्कुल, लेकिन वो सिर्फ परसेंट आएगी, हमें परसेंटेज इंक्रीमेंट मालूम करना है. सो इन ऑर्डर टू फाइंड द परसेंटेज इंक्रीमेंट वी नीड टू मल्टीप्लाई दिस वैल्यू 120.8 बाय 1.30 और 1.50 और एनी वैल्यू भी है. ठीक है सर, ये सर ये 1.30 आया कहां से बेटा? वी हैव द प्रॉफिट ऑफ 30%. 30% के प्रॉफिट का मतलब क्या है? लेट्स से ही इज अर्निंग राइट नाउ $100. द प्रॉफिट ऑफ 30% मींस $30 का प्रॉफिट भी उसने अर्न किया. सो टोटल कॉस्ट कितनी हो गई? 130 के बराबर हो गई. यस सर. सो दिस इज द थिंग बेसिकली कि अगर तुमसे कहा जाए फाइंड आउट द परसेंटेज प्रॉफिट, फाइंड आउट द परसेंटेज इंक्रीमेंट, तो तुम करोगे क्या? लेट्स से तुम्हारे पास 30 वैल्यू है, उस वैल्यू को 1.30 से मल्टीप्लाई करवा दोगे. 50% का प्रॉफिट है, 1.50 से मल्टीप्लाई करवा दोगे. 60% का प्रॉफिट है, 1.60 से मल्टीप्लाई करवा दोगे. ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ सबसे पहले तो मुझे ये बताओ. ये कॉन्सेप्ट सर एक बार फिर बता देंगे? मैं फिर से बता देता हूँ, टाइम लेकिन बहुत कम रह गया. देखो अगर मैं तुमसे कह रहा हूँ कि 30% का प्रॉफिट है तुम्हारे पास और तुम्हारे पास एक चीज $100 की बिक रही है और तुम उसको 30% प्रॉफिट के साथ बेचना चाह रहे हो, तो 100 का 30% कितना हुआ? 30. तो 100 प्लस 30 कितना हो गया? 130. ये बात समझ में आई साथ? Yes. तो इसी yes, तरीके से अगर तुम्हें किसी भी वैल्यू के अंदर परसेंटेज प्रॉफिट ऐड करना है तो उस वैल्यू को, जैसे तुमने, तुम्हारे पास एक वैल्यू है 120.8 और तुमने इसका 30% प्रॉफिट ऐड करना है, तो तुम इसको 30 से मल्टीप्लाई नहीं करोगे, 1.30 से मल्टीप्लाई करवाओगे, देन यू विल गेट द एग्जैक्ट वैल्यू. क्योंकि अगर तुमने इसको 0.30 से मल्टीप्लाई करवाया तो फिर इसको ओरिजिनल वैल्यू में ऐड भी करना पड़ेगा, तुम्हारे पास दो स्टेप्स बढ़ जाएंगे. सो इन ऑर्डर टू सेव योर टाइम एंड इन ऑर्डर टू सेव योर कैलकुलेशन, आप इसको 1.30 से मल्टीप्लाई करा दें. सिंपल. अब समझ आई ये बात? यस सर. यस सर, समझ आ गई. ये बात समझ आ गई? अब आगे सर, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स की बात करते हैं, क्योंकि ये मैट्रिक्स का ऑर्डर उस वक्त सही था अगर यहाँ ईच का वर्ड नहीं होता. क्योंकि यहाँ ईच का वर्ड नहीं है, अब कहानी थोड़ी सी मुश्किल हो गई है. और मुश्किल क्यों हो गई है? इसका मतलब क्या हुआ कि मैंने इस 1.30 को सिर्फ 120.8 से मल्टीप्लाई करवाना है, इस 1.25 को सिर्फ 129.3 से मल्टीप्लाई करवाना है, इस 1.20 को सिर्फ 178.8 से मल्टीप्लाई करवाना है और इस 1.15 को सिर्फ 147.9 से मल्टीप्लाई करवाना है. फॉर दिस हमारे पास सिचुएशन क्या बन जाएगी? अब जरा गौर से देख लेना, हमें तीन कॉलम्स और ऐड करने पड़ेंगे. और ये कॉलम्स क्यों ऐड करने पड़ेंगे ये बाद में 2 मिनट बाद समझाता हूं तुम्हें. इसका मतलब 1.30 के साथ कोई भी वैल्यू मल्टी 1.30 के साथ सिर्फ 120.8 मल्टीप्लाई होना चाहिए, बाकी कोई और वैल्यू मल्टीप्लाई नहीं होनी चाहिए. तो मैंने बाकी सारी वैल्यूज को जीरो कर दिया. फिर उसके बाद ये 129.3 सिर्फ और सिर्फ 1.25 के साथ मल्टीप्लाई होना चाहिए. इसका मतलब इस जगह पर मेरे पास 1.25 नहीं होना चाहिए, इस जगह पर मेरे पास होना चाहिए जीरो, और 1.25 होना चाहिए इस जगह पर, 1.25 इस जगह पर फिर मेरे पास जीरो होना चाहिए और इस जगह पर फिर मेरे पास जीरो होना चाहिए. इसी तरीके से 178.8 को मुझे 1.20 से मल्टीप्लाई करवाना. इसका मतलब अब मेरे पास तीसरे एलिमेंट पर 1.20 होना चाहिए. सर ये
बता, एक मिनट बता, बस एक स्टेप के बाद डायगोनल बता। है। हाँ डायगोनल है, अब समझ में आया तुम्हारे से। अब इसका फायदा क्या हुआ ये समझ लो बस, फिर कहानी खत्म है, क्योंकि क्लास खत्म होने में, क्लास खत्म हो चुकी है टेक्निकली। इसका फायदा क्या होगा, अब 120.8 सिर्फ और सिर्फ 1.30 से मल्टीप्लाई होगा, मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम करोगे तो 1.30 से 120.8 से मल्टीप्लाई होगा, 1.25 से 129.3 से मल्टीप्लाई होगा, 1.20 से 178.8 से मल्टीप्लाई होगा, एंड 147.9 शुड बी मल्टीप्लाइड बाय 1.15 ओनली। सर ये कॉलम तो बाद में लिखना होगा ना, फिर पहला वाला जो मैट्रिक्स है। बिल्कुल, इसको आप पहले लिखोगे, ये वाला मैट्रिक्स जो मैंने यहाँ लिखा है, मैं इसको, मैंने कहा ना कि पहले मैट्रिक्स बनाना है फिर उसका ऑर्डर असाइन करना, ये इस तरीके से लिखा जाएगा। तो मैं एक स्टेप जल्दी आगे बढ़ गए, बताने का मकसद क्या है, अगर तुमसे कहा जाए फॉर्म टू मैट्रिक्स, बात को गौर से सुनना, फॉर्म टू मैट्रिसेस एंड गिव द वैल्यू ऑफ ईच प्राइस, इसका मतलब आपने टोटल कॉस्ट प्राइस को मल्टीप्लाई करवाना है एक ऐसे डायगनल मैट्रिक्स के साथ जिसके डायगनल मैट्रिक्स में हमारे पास परसेंटेज या कोई भी चीज मौजूद। हाँ अगर यहाँ ईच का वर्ड नहीं होता तो हमारे लिए कहानी बहुत आसान होती, हम 120.8 को 1.30 से मल्टीप्लाई कराते सीधा सीधा, 129.3 को 1.25 से मल्टीप्लाई करवाते सीधा सीधा, 178.8 को 1.20 से मल्टीप्लाई कराते एंड सो ऑन। तो ये बात समझ में आई अब कि असल में कहानी ये है। यहां तक कोई मसला तो बता दीजिए। हाँ भाई सैयद साद वगैरह जल्दी से बताओ बेटा, क्योंकि क्लास खत्म हो गई है, ये वन वर्ड पर शेयर हुआ है, वन नोट पे सारी चीजें शेयर हैं। ऑल यू नीड के तुम्हें अपनी आईडीज मुझे देनी पड़ेंगी, आईडीज मेरे पास मौजूद होंगी, मैं शेयर कर दूंगा। सर मैं आपको भेज देता हूँ। ठीक है, कोई और ऐसा बच्चा जिसको ये चीज नहीं समझ में आई जल्दी से डिस्कस कर लो। रयान समझ आया बेटा ये कि इसको सॉल्व नहीं करेंगे? इसको आप सॉल्व करेंगे ना बेटा, आप सॉल्व भी मैं करूं। सर 157.40 वो 04 होगी, बाकी की चार वैल्यूज आएंगी इसमें सर, बाकी 000 और उसके बाद नेक्स्ट रो में आ जाओगे, नेक्स्ट रो में 1.25 129.3 से मल्टीप्लाई होगा। जल्दी जल्दी करो इसको, अब तुम लोग खुद कर लेना। इसके बाद इस एक्सरसाइज में दो क्वेश्चंस और हैं, मैं दोनों क्वेश्चंस दिखा देता हूं तुम्हें। क्वेश्चन नंबर 12 और क्वेश्चन नंबर 3, इसको तुम प्रैक्टिस कर लो, क्योंकि अगर ये तुम्हारी समझ में आज नहीं आया तो कल मैं समझा दूंगा, वरना फिर हम कल नया चैप्टर शुरू करेंगे आर्क लेंथ वाला। ठीक है, इसको खुद से करने की कोशिश करना और काइंडली बेटा होमवर्क सबमिट करवाना शुरू करो। ठीक है, मैं क्लास खत्म कर रहा हूँ, दो मिनट बाद मेरी नई क्लास है। ठीक है, नहीं समझ में आए कल पॉइंट हाईलाइट करके रखना, ताकि कल हम इस चैप्टर को खत्म कर दें। ठीक है, चलिए बेटा, खुदा हाफिज़।